Greetings viewers, welcome at the gatelectures.com. Myself Satyaprakash Yadav. I have engineering background in computer science. I have started my teaching in 2011 for engineering mathematics and aptitude. Till the date I have delivered around 7000 hours in engineering maths and aptitude and visited around 40 cities of India and 10 states of India. Today I will discuss how to crack any competitive examination. I have 5 master keys which you can use to crack any competitive examination. Majorly if I talk about GATE, ES, IES and all the examination of UPSC. So let us discuss about 5 points. That's our concept development, doubt clearance, practice, assessment and revision. I will discuss one by one briefly these 5 points which I am assuming as a master key. Dear students, and the first stage is concept development. Hum briefly baat karte hain iske bare mein, what is concept development. And basically concept development, up either you can develop your concept about any topic, any subject or any particular for your entire preparation, either you can join any classroom program or self study, group study or online lectures. The concept development, you know, आप अगर ज्वाइन करते हो कोई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म या क्लासरूम प्रोग्राम, इंटेंसिव क्लासरूम प्रोग्राम कोई ज्वाइन करते हो, उससे आपको हेल्प क्या मिलेगी जो आप कहीं 10 घंटे में पढ़ सकते हो सेल्फ स्टडी के थ्रू, वो आपका 1 घंटे में हो जाएगा कोई कॉन्सेप्ट. देर आर लॉट ऑफ शॉर्टकट्स वी हैव, लाइक वी आर डिलीवरिंग पर डे ऑन अबाउट अ पर्टिकुलर टॉपिक एंड वी हैव शॉर्टकट अबाउट दैट, तो वो 1 घंटे में आपका हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है. तो कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट के लिए अराउंड you need 20% to 40% time to develop your concept, you know. And I'm not saying that for that aap join kare classroom hi join kare ya online lectures hi join kare, wo depend karta hai aapne second year se start kiya hai, third year se start kiya ya fourth year se start kiya hai, aapke paas time kitna hai, that planning should be done. You know, agar aapne second year se start kiya hai, self study kar rahe ho, aapko third year tak pata chal jayega कि मेरा कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ या नहीं, अकॉर्डिंगली आप या तो थर्ड ईयर में आके क्लासरूम ज्वाइन कर सकते हो या फोर्थ ईयर में आके क्लासरूम ज्वाइन कर सकते हो. बट टारगेट शुड बी दैट बिफोर पासिंग आउट यू डेवलप योर ऑल द कॉन्सेप्ट्स एंड क्लियर द एग्जामिनेशन. सो कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट इज ऑल अबाउट डेवलपिंग योर कॉन्सेप्ट. सर लेट अस बी टॉक अबाउट सेकेंड स्टेप, दैट इज डाउट क्लियरेंस. आपने क्लासरूम कर लिया या आपने सेल्फ स्टडी कर ली या ऑनलाइन लेक्चर से आपने कॉन्सेप्ट डेवलप कर लिया, after that you will solve the question and you will get the doubts. या मैं कह सकता हूँ कि आपने notes बनाए, faculty के example लेता हूँ मैं, एक faculty के notes बनाए, एक बार at least आप घर जाके उसको revise करेंगे, जो भी concept आपने develop किया वो आपको अच्छे से आता है या नहीं आता है, कि कहाँ पे आपके doubt है, जो faculty ने discuss किया practically applicable है कि नहीं, या कहीं आपको doubt है. So after that there should be a doubt session, you know. Yeah, that will need around 2% to 4% time only, sir. That will depend on the IQ level of the student. Some students are oral learner, or kisi ki speed jyada hoti hai. To wo depend karega student to student. 4%, mostly 4% to 8% or 2% to 4% time aapko topic mastery ke liye chahiye hogi. That is doubt clearance. Hum third step pe aate hain, practice. You know, well known saying, practice make a man perfect. या मैं कह सकता हूँ, करत करत अभ्यास ते जड़मत हूत सुजान, रसरी आवत जाते सिल्पर परत निशान. आपको पता है अभ्यास से सब कुछ पॉसिबल है, एवरीथिंग इज पॉसिबल इन दिस वर्ल्ड. सो प्रैक्टिस, अकॉर्डिंग टू मी प्रैक्टिस नीड्स 50% टाइम. आपको जहाँ डाउट हो रहा है, मैंने कॉन्सेप्ट डेवलप करा दिया, आपने टॉपिक मास्टरी कर ली, हम थर्ड फेज में आते हैं, प्रैक्टिस चल रही है. अब प्रैक्टिस में मुझे कोई एक टॉपिक बहुत परेशान कर रहा है और उस टॉपिक में मुझे क्वेश्चन कलेक्ट करना चाहिए, लॉट ऑफ क्वेश्चंस कलेक्टेड इन दैट पर्टिकुलर टॉपिक, एंड सॉल्व ऑल द क्वेश्चंस एंड गेट सॉल्व ऑल द डाउट्स रिगार्डिंग दैट विथ योर फैकल्टी, विथ योर फ्रेंड्स, विथ योर ग्रुप और वट एवर. तो वो डाउट क्लियर होना चाहिए प्रैक्टिस के बाद. नाउ माई डियर स्टूडेंट्स, वी हैव कंप्लीटेड 3 फेजेस, कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट,
टॉपिक मास्टरी दैट इज डाउट क्लियरेंस, थर्ड प्रैक्टिस, एंड मुझे अब एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि यस आई कैन क्रैक एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग दिस टॉपिक. बट प्रैक्टिकली आप कर पा रहे हो कि नहीं? यू नो देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस, कंसेप्चुअल क्वेश्चन एंड कंसेप्चुअल प्लस लॉजिकल क्वेश्चन. मोस्ट ऑफ द कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन ऑलवेज आस्क कंसेप्चुअल प्लस लॉजिकल क्वेश्चन. तो आप कॉन्सेप्ट तो डेवलप हो गया, अभी लॉजिकल है या नहीं है. फॉर दैट यू शुड ज्वाइन अ टेस्ट सीरीज एंड दैट इज फोर्थ फेज असेसमेंट. देयर शुड बी अ प्लेटफॉर्म जहां पे आप अपने को असेस करिए कि हमने जो कॉन्सेप्ट डेवलप किया, हमने टॉपिक मास्टरी की, हमने प्रैक्टिस किया, मैं कहीं लाई करता हूं कि नहीं कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में. मुझे 2.5 लाख स्टूडेंट में, मुझे 3 लाख स्टूडेंट में कॉम्पिटिशन देना है और मैं 50,000 में कहां लाई कर रहा हूं. तो एक कोई प्लेटफॉर्म होना चाहिए जो आपको जज करके दे दे कि यू आर लाइंग इन 50,000, 25,000, 10,000 में. ये आपकी पोजीशन है, अंडर 100 आ रहे हो, अकॉर्डिंगली यू कैन कैलकुलेट दैट माई पोजीशन इज दैट. सो फोर्थ फेज इज असेसमेंट. असेसमेंट के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा, डोंट थिंक अबाउट द कॉस्ट ऑफ द टेस्ट सीरीज. आजकल ज्यादातर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज 1400 टू आपको 3500 तक मिल जाएंगी ज्यादातर टेस्ट सीरीज. तो टेस्ट सीरीज आप, मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा 1, 2, 3 टेस्ट सीरीज, जितनी भी टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो. तो आपको एक जनरल आइडिया मिल जाएगा. जैसे मैं एक पर्टिकुलर गेट की बात करूं, 65 क्वेश्चन है, 100 मार्क्स हैं, मेरे कितने मार्क्स आने लगे, आपका एक जनरल परसेप्शन बन जाएगा 10 फुल टेस्ट देने के बाद कि नहीं मेरे तो इतने मार्क्स आ ही जाएंगे. नाउ आई हैव टू इम्प्रूव मोर देन 60 मार्क्स, मोर देन 70 मार्क्स, मोर देन 80 मार्क्स. तो एक आपको प्लेटफॉर्म पे पता चल जाएगा कि अभी मेरी रैंक ये आ रही है. और एक बेस्ट पार्ट होता है टेस्ट सीरीज में, वो बार ग्राफ से, पाई चार्ट से आपको ड्रॉ करते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट आपने किस तरीके से अटेम्प्ट किया है, कहाँ पे आपने गलतियाँ, कितने क्वेश्चन आपने गलत किए, कितने सही किए, कितने किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस थे. ये मोस्ट ऑफ द टेस्ट सीरीज में होता ही होता है. आजकल आपको पता है आयोन प्लेटफॉर्म यूज करती है टेस्ट सीरीज, मोस्ट टाटा कंसल्टेंसी TCS का जो प्रोजेक्ट है आयोन उसका यूज करते हैं, वो बेसिकली ये पॉइंट्स उसमें होते हैं. ठीक है, सो दिस यू नो असेसमेंट नीड्स ओनली 2% टाइम. आपको 3 घंटे का टेस्ट देना या सेक्शन टेस्ट दोगे 1 घंटे का देना है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं. आप पर डे एक सेक्शन टेस्ट, ऐसे मान के चलो पर डे आपको एक सेक्शन टेस्ट देना है और वीकली आपको एक फुल टेस्ट देना है. इतनी मेरी बात याद रखना, पर डे आपको एक सेक्शन टेस्ट देना है जब तक गेट का एग्जामिनेशन ना हो जाए, ईएस का एग्जामिनेशन ना हो जाए, बैंक पीओ का आपका एग्जाम ना हो जाए, तब तक आपको पर डे एक सेक्शन टेस्ट मीन्स सब्जेक्ट वाइज टेस्ट और एक आपको फुल टेस्ट मीन्स जो भी आपका कॉम्पिटिशन है उसका पूरा फुल टेस्ट देना है. नाउ कम टू द रिविजन. सर दैट इज मोस्ट क्रूसियल फेज, रिविजन. सर जैसे मान लो मैं किसी एक स्टूडेंट का, मेरा जनरल मिथ क्या होती है कि अगर मेरे किसी सब्जेक्ट में 50% मार्क्स आए तो लोग परसीव करते हैं कि भैया आप इस सब्जेक्ट में वीक हो. मैं ऐसा बिल्कुल नहीं मानता. मेरा अपना मानना है कि 50% टॉपिक में आप 100% हो, 50% टॉपिक में आप 0% हो. और वो 0% वाला टॉपिक अगर मुझे मिल जाए कि वो मैं कहां वीक हूं, तो मुझको वही रिवाइज करना चाहिए. लाइक टेक एन एग्जाम्पल, सिंपल एग्जाम्पल. आई नो द फॉर्मूला ऑफ ए प्लस बी होल स्क्वायर इक्वल टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab. व्हाई शुड आई रिवाइज? सो रिविजन शुड बी ऑन स्मॉल स्केल. ये मेरा पॉइंट है. आपको लार्ज स्केल पे नहीं करना है. पूरा सब्जेक्ट आप पढ़ने जाओगे, 400 घंटे में मैंने पूरी प्रिपरेशन की थी, आज फिर मुझे 400 घंटे लगेंगे रिवाइज करने में. सो यू शुड गो फॉर ओनली स्मॉल स्केल लर्निंग. स्मॉल स्केल लर्निंग आपको टेस्ट सीरीज बताएगी कि आपने किस टॉपिक में पर्टिकुलर, जैसे मैं कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन की बात करूं, मुझे कोई पर्टिकुलर टॉपिक बिल्कुल नहीं आता, मुझे एनपी हार्ड प्रॉब्लम नहीं आती है, तो मुझे एनपी हार्ड प्रॉब्लम पढ़नी चाहिए, रिवाइज करना चाहिए. जो मुझे आता है क्यों बार बार अपने को कॉन्फिडेंट बनते हो, आप कॉन्फिडेंट हो नहीं पा रहे हो जब टेस्ट सीरीज में दे रहे हो. तो जो मुझे आता है, लीविंग दैट, रिवाइज रेस्ट ऑल द टॉपिक्स वेयर यू आर नॉट प्रिपेयरिंग इन द ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज. सो दीज आर द 5 सक्सेस मंत्रास यू कैन अज्यूम मास्टर कीज. दैट इज, फर्स्ट वन इज कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट, मीन्स डेवलप योर कॉन्सेप्ट विद द हेल्प ऑफ फैकल्टी, फ्रेंड्स, ग्रुप्स और वॉट एवर. सेकेंड इज गो टू द होम एंड जस्ट रिवाइज मैन once, at least once. And third one is practice, most important phase, practice. And fourth one is the assessment. And according to the assessment, according to the pie chart, according to the reports, just revise all the topics
जहां पे आपने बिल्कुल भी सिक्योर नहीं किया, जहां आपको जीरो मार्क्स मिले, बट बी ऑनेस्ट अबाउट द रिपोर्ट्स ऑफ द ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज. ऐसा नहीं करना है. अच्छा, एक बड़ी मिथ होती है कि हम टेस्ट सीरीज तो देते हैं, हम एनालिसिस नहीं करते हैं उन क्वेश्चंस का भी जो मेरे सही हो गए. आई रिकमेंड यू, आपका जो सही है उसके लिए भी आप एक बार डिस्कशन जरूर करिए कि ये क्वेश्चन मैंने इस लॉजिक से किया. हो सकता है टेस्ट सीरीज में बेटर लॉजिक हो सकता है और कोई मेथड जो कि टाइम कंज्यूमिंग हो आपका मेथड, टेस्ट सीरीज में शॉर्ट ट्रिक्स हो. सो ऑलवेज डू दिस. आपको जो गलत क्वेश्चन है उसके लिए तो करना ही करना है, जो क्वेश्चन आपके सही हैं उनके लिए भी एनालिसिस करनी है. माय डियर स्टूडेंट्स, जस्ट ऑफ दीज 5 कीज एंड गो अहेड फॉर योर कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन. प्लान योर कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन, डेफिनेटली यू गेट योर सक्सेस. यू नो, हैव अ गुड डे. थैंक यू.